तुमने सुना होगा कि सर्दी खांसी हुई तो विटामिन सी खा लो, सब ठीक हो जाएगा। सब कहते हैं, डॉक्टर्स भी यही बताते हैं। पर क्या ये सच में इतना असरदार है? मुझे कुछ गड़बड़ लगी तो मैंने खुद पता लगाने की ठानी। रिसर्च पे रिसर्च की। मैंने दुनिया भर की साइंटिफिक स्टडीज खंगाली, बड़े बड़े एक्सपर्ट्स से बात की, और जो सामने आया उसे जानकर तुम हैरान रह जाओगे। सोच भी नहीं सकते। असलियत यह है कि विटामिन सी सर्दी खांसी को ठीक नहीं करता, नहीं होने से रोकता है। हाँ, ये थोड़ा सा ठीक होने की प्रक्रिया को फास्ट कर सकता है, बस 1 से 2 दिन का फर्क, तो वो चमत्कारी गोली। मिथ बस्टेड। अब तक हमें गलत बताया गया था। तुम्हारा बचपन का भरोसा टूट गया। मैं भी शॉक हूँ। सही जानकारी शेयर करो।